जय गुरु जी संगत जी। जय गुरु जी। मैं गुरु जी का शुक्राना सत्संग और संध्या वेला या सत्संग करती हूँ गुरु जी का मंत्र जाप करके। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। शुक्राना गुरु जी। जय गुरु जी, जय गुरु जी, जय गुरु जी। संगत जी, गुरु जी ने हमारे ऊपर से बहुत बड़ा कष्ट काटा है। गुरु जी वो कहते हैं ना 90% कष्ट अपने पर ले लेते हैं और 10% हम पे छोड़ देते हैं। लेकिन संगत जी हम में से तो 10% भी नहीं भुगता जा सकता, लेकिन गुरु जी की बहुत बड़ी कृपा से हम सब बच जाते हैं। गुरु जी की महिमा अपरंपार है। गुरु जी की मेहर हो तो लीला लहर हो। वो कहते हैं ना संगत जी, एक दिन ऐसा हुआ था हमारे यहाँ, वो धार्मिक प्रसंग होने जा रहा था, लेकिन हम जॉइंट फैमिली से रिलेटेड है, सो जॉइंट फैमिली में सब लोग अचानक डिसीज़न ले लेते हैं। सो मुझे ऐसा लगा कि मेरे हस्बैंड या कोई ऑब्जेक्शन ना उठाए। सो मैंने गुरुजी से अरदास की थी कि गुरुजी सब संभाल लेना, कोई कंकास ना हो, ना क्लेश हो। लेकिन गुरुजी ने बहुत अच्छे से वो प्रसंग भी पार उतार दिया। गुरुजी की महिमा अपरंपार है। जय गुरुजी। और दूसरी सत्संग मेरा ये है, गुरुजी एक दिन ऐसा हुआ, गुरुजी रात को इतनी घबराहट हो रही थी, वो एसिडिक प्रॉब्लम हो या कुछ मुझे नहीं पता, लेकिन गुरुजी का जल प्रसाद पीने से और गुरुजी का जल प्रसाद लगाने से मुझे राहत मिली। लेकिन देर रात तक मुझे नींद नहीं आई, लेकिन गुरुजी ने सब अच्छा कर दिया। शुक्राना गुरुजी। जय गुरुजी, जय गुरुजी, जय गुरुजी। वैसे गुरुजी का मंत्र जाप करके और गुरुजी से अरदास करके ही हम सब कार्य की शुरुआत करते हैं। हमारे मुंह से बस गुरुजी ही निकलता है। गुरुजी हमारे माँ बाप है। मैंने अरदास की है, गुरुजी आप सब संभाल लेना, हम सब को, मेरे परिवार को, हम आपकी कृपा दृष्टि के अधीन है गुरुजी। हमारा और कोई नहीं है गुरुजी के सिवा। गुरुजी हम आपकी शरण में हैं। गुरुजी हमें अपना लेना और गुरुजी बहुत अच्छी तरीके से हमारा मान सम्मान इज्जत बनाए रखना। गुरुजी हमारी हेल्थ, मेरे पति की हेल्थ, मेरी बच्ची की हेल्थ, हम सब आपके हवाले है गुरुजी। गुरुजी सब कुछ अच्छे से पार पड़ देना गुरुजी। आपका कृपा दृष्टि भरिया हाथ हमारे सर से कभी अलग न हो गुरुजी। गुरुजी हमें सब संभाल लेना गुरुजी। आप है तो सब कुछ है गुरुजी। जय गुरुजी। शुक्राना गुरुजी। हम आपका मंत्र जाप करके विराम लेते हैं। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। मेहर करो गुरु जी, मेहर करो गुरु जी। जय गुरु जी संगत जी। आइए संगत जी, अब सुनते हैं अगला सत्संग। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। हैप्पी न्यू ईयर गुरु जी और प्यारी संगत जी। बहुत बहुत खुशियों से भरा साल चढ़े। गुरु जी की ब्लेसिंग सारी संगत में बरसे। अब मैं अपना हाल सुनाती हूँ। संगत जी, मेरी परेशानी बहुत बड़ी थी, जैसे कि कष्ट जैसी बहुत बड़ी तकलीफ़ थी मुझे। गुरुजी ने पित्ते के ज़रिए इन्फेक्शन निकाली। गुरुजी, मैं दर्द से बहुत परेशान थी, रोज़ डॉक्टर से दवाई लेती, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैं बहुत परेशान थी। फिर मैंने अल्ट्रासाउंड करवाया, उसमें पित्ते में पत्थरी आई। गुरुजी ने बड़े रोग को छोटे करके कटवाया। ऐसे हैं हमारे गुरुजी। संगत जी, उसी दिन मेरा ऑपरेशन हुआ। अब मैं पहले से काफ़ी बेहतर हूँ।
गुरुजी के रोज़ मैसेज आते थे कि तकलीफ़ बहुत बड़ी है पर मैं छोटे में कटवा रहा हूँ। संगत जी, हम लोग कहते हैं गुरुजी हमारे लिए कुछ करते नहीं। संगत जी, हमारे गुरुजी प्रैक्टिकल गुरु हैं, वो करके दिखाते हैं। संगत जी, मेरी रिपोर्ट भी सब सही आई। मुझे तो ऐसे लगता है मेरे ऑपरेट गुरुजी ने खुद किया है। मैं ऑपरेशन थिएटर में गुरुजी का स्वरूप साथ ले गई थी और डॉक्टर ने भी मुझे कुछ नहीं कहा। जब मेरा ऑपरेट हो गया तो उन्होंने स्वरूप को दे दिया। किस तरह मैं अपने गुरु का शुक्राना करूं? संगत जी, सारी ज़िंदगी भी करूं तो थोड़ा है। इतने प्यारे हैं हमारे गुरुजी, लाख लाख करोड़ों बार शुक्राना भी थोड़ा है। संगत जी, गुरुजी को मानो मांगो नहीं। हमारे गुरुजी रहमतों की बारिश कर देते हैं। संगत जी, सत्संग को यहीं विराम देती हूँ। अगले सत्संग में आप सब से मिलूँगी, अपनी बेटी का सत्संग करूँगी। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। मैं लुधियाना से गुरुजी की बेटी गुड्डू। आइए संगत जी, अब सुनते हैं अगला सत्संग। संगत जी, मैं अपना 7th शुक्राना सत्संग शेयर करना चाहती हूँ। मैं अपना नाम और जगह रिवील नहीं करना चाहती हूँ। सत्संग शुरू करने से पहले मंत्र जाप करती हूँ। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुपा सदा सहाय। संगत जी, मेरे फादर की तबीयत बीच में काफ़ी ख़राब हो गई थी और उन्होंने वो बोलने लगे कि कहने लगे हमसे कि मुझे हॉस्पिटल ले चलो, नहीं तो अब मैं नहीं बचूंगा। संगत जी, ये सुनकर हम काफ़ी परेशान हुए और मेरे मॉम और भाई दोनों मेरे फादर को हॉस्पिटल ले गए। संगत जी, मैंने पीछे से अरदास की गुरुजी से कि मेरे फादर की तबीयत ठीक कर दो। गुरुजी ने मेरी अरदास सुन ली और थोड़ी देर में ही संगत जी मेरे फादर हॉस्पिटल से मॉम और भाई के साथ वापस आ गए एंड डॉक्टर्स ने ECG की जो नॉर्मल आई और बोला कि सिर्फ एंजाइटी थी, जिसके लिए एक मेडिसिन दी और डिस्चार्ज कर दिया। संगत जी, तो इतने प्यारे हैं हमारे गुरुजी की अरदास करते ही हमारी सुन लेते हैं और गुरुजी का इसके लिए मैं अनंतम अनंतम शुक्राना करना चाहती हूँ। संगत जी, इसी तरह से मेरा एक और शुक्राना सत्संग भी है। मेरी मदर भी क्योंकि अब 60+ है तो उनकी हेल्थ भी ठीक नहीं रहती है। संगत जी, लेकिन जब जब मैं गुरुजी से अरदास करती हूँ कि मेरी मॉम की तबीयत ठीक कर दो, तो गुरुजी मेरी अरदास सुनते हैं और मेरी मॉम की तबीयत को ठीक कर देते हैं, जिसके लिए मैं गुरुजी का एक बार फिर से अनंतम अनंतम शुक्राना करना चाहती हूँ। संगत जी, मेरे 2 शुक्राना सत्संग अभी और बचे हैं, तो मेरा अब 9th शुक्राना सत्संग होगा। संगत जी, मैं जिस ऑफिस में काम करती हूँ उसमें मेरे जो जनरल मैनेजर हैं वो मेरे काफ़ी अगेंस्ट हैं। तो संगत जी, मेरे से कुछ दिन पहले एक E-फाइल में कुछ गलती हुई एंड इस पे मेरे GM ने मुझे और मेरे ऊपर 2 सीनियर्स के साथ बुला लिया। संगत जी, मेरे मन में आया कि गलती पर ये GM मुझे कुछ रिटन में मेमोरेंडम इशू ना कर दे, क्योंकि वो पहले से ही मेरे अगेंस्ट थे। संगत जी, मैंने गुरुजी से अरदास की कि गुरुजी मुझे बचा लो। संगत जी, गुरुजी ने मेरी अरदास सुन ली। जब मैं GM के पास अपने 2 सीनियर्स के साथ गई तो मैंने देखा उस दिन GM काफ़ी अच्छे मूड में थे और उन्होंने मुझे गलती के लिए ज़्यादा कुछ नहीं बोला और मेरे जो 2 सीनियर्स मेरे साथ गए थे उन्हें तो थोड़ा बहुत कहा ऐसे कैसे आपसे गलती हो गई, पर ज़्यादा कुछ फटकार नहीं लगाई और फिर मैं अपने सीनियर्स के साथ बाहर आ गई और E-फाइल में जो गलती थी मैंने उसको ठीक करके वापस अपने सीनियर को भेज दिया। तो इस बचाव के लिए भी मैं गुरुजी का शुक्राना अनंतम अनंतम शुक्राना करना चाहती हूँ। जो मेरा 10वां सत्संग है वो भी मेरे ऑफिस
का ही है। संगत जी, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि जहाँ मैं काम करती हूँ वहाँ जो मेरे जनरल मैनेजर हैं वो मेरे अगेंस्ट हैं। जो ऑफिस का काम है वो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा है, लेकिन क्योंकि वो मेरे से अगेंस्ट हैं तो उन्होंने मेरा काम और बढ़ा दिया और एक और सेक्शन दे दिया जिसमें बहुत पेंडेंसी थी। संगत जी, पेंडेंसी उस सेक्शन में इतनी ज़्यादा थी कि उन्होंने मुझे फ्राइडे को शाम को लगभग 4 बजे के आसपास बुलाकर बोला कि आपको ये काम पूरा करने सैटरडे संडे भी ऑफिस आना पड़ेगा। संगत जी, ऑफिस के 5 दिन बहुत हैं। सैटरडे संडे अगर और आना पड़े तो मतलब कि आपको पूरा हफ्ता ऑफिस आना है, और हम नौकरी वालों को सिर्फ 2 दिन ही छुट्टी मिलती है। अगर उसमें भी 2 दिन की छुट्टी में भी ऑफिस जाना पड़े तो बहुत दिक्कत होती है और हेल्थ भी बहुत डिटेरियोरेट होती है। संगत जी, मैंने गुरुजी से अरदास की कि गुरुजी मुझे सैटरडे संडे आने से बचा लो। संगत जी, अरदास के बाद मैं अपने कलीग के साथ सीनियर के पास गई और जैसे तैसे मैंने और मेरे कलीग ने सीनियर को कन्विंस कर लिया कि हम दोनों के लिए सैटरडे संडे आना बहुत मुश्किल है। संगत जी, मैं बड़ी खुशी से बाहर आई जब मेरा सीनियर कन्विंस हो गया और मेरी अरदास गुरुजी ने रख ली और मैं सैटरडे संडे आने से बच गई। इसके लिए भी मैं गुरुजी का अनंतम अनंतम शुक्राना करना चाहती हूँ। जय गुरुदेव। जय गुरु जी संगत जी। संगत जी, अगर आप भी अपना सत्संग संगत परिवार के साथ साझा करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए व्हाट्सएप नंबर पर लिखकर या अपनी आवाज में रिकॉर्ड कर कर हमें भेज सकते हैं। संगत जी, जब भी आप सत्संग लिखकर भेजें तो साफ साफ अक्षरों में लिखें, और जब भी आप वॉइस रिकॉर्ड कर कर भेजें तो किसी शांत जगह पर रिकॉर्ड करें। संगत जी, आपसे एक विनती है कि सत्संग वीडियो को आगे जरूर शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा संगत परिवार को गुरु जी की ब्लेसिंग मिल सके। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय।